फ्रेंड, ये है वर्लपूल की वॉशिंग मशीन। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो गाइस, वॉशिंग मशीन अनबॉक्सिंग हो गई है और आपके सामने है व्हर्लपूल की वॉशिंग मशीन। लुक इसका काफी अच्छा है। 5 स्टार की पावर सेविंग गाइड है इसकी और एनर्जी काफी बच सकती है आपकी। 5 स्टार बहुत ज्यादा हो जाते हैं, किसी प्रोजेक्ट पे नहीं मिलता। इसमें अब देखते हैं क्या क्या मिला। तो इसका ढक्कन काफी अच्छा है, आप देख सकते हैं अंदर किसके अंदर दिख रहा है अंदर कि क्या है या क्या नहीं है। इसके ढक्कन को रखते हैं साइड में। इसके अंदर मिला है एरियल का डिश वॉशर। अच्छा, तो एरियल अच्छा प्रोडक्ट है। एरियल से काफी अच्छे कपड़े धुल जाते हैं। तो इसके अंदर फोम है, इसके अंदर ये इसकी गाइडलाइन दी गई है और स्मार्ट वॉशिंग मशीन। ढक्कन आपका टूटेगा नहीं। जैसे ढक्कन में यहाँ पे लगे होते हैं तो टूट जाता है, ऐसे खोलते वक्त टूट जाता है। तो आप इसे साइड में या लेमिनेशन करा सकते हैं इसके ऊपर प्लास्टिक की, क्योंकि स्क्रैच नहीं आएगी। काफी बड़ा वॉशिंग मशीन है, ये बड़ी फैमिली के लिए यूज करने के लिए काफी अच्छा है। उसको हम चालू करके दिखाते हैं। काफी बड़ा वॉशिंग मशीन है, कम से कम इसमें 20 कपड़े आ सकते हैं। तो फ्रेंड, जो वॉशिंग मशीन में जो चीज मुझे अच्छी लगी व्हर्लपूल की में, एक तो सबसे पहले 5 इयर्स की वारंटी एंड 5 स्टार पावर सेविंग गाइड से आपकी काफी हो सकती है। आप इसे जाके डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके आप इसे बाय भी कर सकते हैं। काफी अच्छा प्रोडक्ट है, स्मार्ट वॉशिंग मशीन है और बड़ी। तो अब हम डिटेल्स जानते हैं इसकी। डिटेल्स क्या है इसकी? सबसे पहले फैब्रिक है, फैब्रिक टाइप्स, वॉश टाइम्स, ठीक है, ड्राइन सिलेक्शन, टर्बो ड्राई। इसमें आप कपड़े सुखा सकते हैं बहुत जल्दी। और एक खास बात और है इसमें, जैसे आपने चला दिया, ठीक है, ये आवाज भी नहीं कर रही थी, आप खुद सुन सकते हो। मैंने कुछ स्पीकर पे कर रखा है, मैंने ये रिकॉर्डिंग स्पीकर में बना रहा हूँ मोबाइल पे। जैसे कोई बच्चा हाथ देने की कोशिश करता है तो देखो बंद हो गया। ये इसमें स्मार्ट गैजेट है, और देखो फिर चल गया, पता भी नहीं लगा मुझे कि चल गया। वो वाइब्रेशन कर रही है हल्का सा, मोबाइल जितना मोबाइल करता है। और जैसे कोई बच्चा
अब दोनों कर दो स्टार्ट, वॉशिंग टाइम कर दो। ये अच्छी चीज लगी इसमें, तो कोई बच्चा हाथ देने को होता है तो वॉशिंग मशीन बंद करो। ऐसे इसका होगा, इसका मैं देखता हूँ होता है। पाइप को हटा लो जैसे कि करते हैं। स्टार्टिंग ये चलती रहेगी, अब कोई नहीं, ये इतना नुकसान नहीं करती ना, इतनी तेज चलती है। ठीक है, ये वॉशिंग मशीन बिल्कुल सही है। आप इसका टायर भी देख सकते हो, इसमें टायर भी लगे पड़े हैं। और तो बेसिकली मुझे काफ़ी अच्छी वॉशिंग मशीन लगी है, इसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे।